क्या आप जानते हैं? क्रिकेट के लिए एक महत्वपूर्ण कदम के तहत सौरव गांगुली को 20 अप्रैल 2025 को आईसीसी पुरुष क्रिकेट समिति के अध्यक्ष के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है। 2021 में शुरू हुई उनकी नेतृत्व क्षमता ने क्रिकेट नीतियों को आकार देने और खेल को वैश्विक स्तर पर बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। उनके साथ वीवीएस लक्ष्मण भी समिति में लौट रहे हैं, जो नए दृष्टिकोण और अनुभव लाएंगे। मिलकर वे क्रिकेट के विकास और समावेशिता को बढ़ाने का लक्ष्य रखेंगे, ताकि यह खेल एक विकसित होती दुनिया में फलता फूलता रहे। अधिक अपडेट के लिए हमें फॉलो करें।